वेलकम बैक टू द टेक ड्राइवर। आई होप आप सब सेफ एंड हेल्दी होंगे। फ्रेंड्स, जो लोग एक वायरलेस मैकेनिकल एंड 60% छोटा कीबोर्ड ढूंढ रहे थे अपना छोटा डेस्क के लिए, तो वो लोग सही जगह पे आए हो। आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही मस्त कीबोर्ड जो वायरलेस है, मैकेनिकल है, विथ रेड कीज एंड बहुत ही कम प्राइस का है। एक बजट लेवल में एक मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढना सच में बहुत टफ है, और वो भी वायरलेस वाला। तो मैं भी बहुत दिनों से ढूंढ रहा था, शायद आप लोग भी बहुत दिनों से ढूंढ रहे होंगे। तो फाइनली वो मुझे मिल गया है, मैं यूज़ भी कर रहा हूँ, उस दिन यूज़ किया हूँ। तो आप लोगों में वो कीबोर्ड दिखाने वाला हूँ, कैसा है, क्वालिटी कैसा है, वायरलेसली कैसा काम करता है। एंड बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है गाइस, ट्रस्ट मी। RGB भी है, एक चीज़ मैं भूल गया हूँ, उसमें प्योर RGB है और बहुत सारे RGB मोड से जो आप कंट्रोल कर सकते हो। तो वो सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं है, वो आपको पता चल जाएगा, लेकिन बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है जो आप वायरलेसली यूज़ कर सकते हो एंड वायर्ड भी यूज़ कर सकते हो। वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड लगा मुझे उस प्राइस रेंज के अंदर। और जो कीबोर्ड का प्राइस मुझे पड़ा वो ओनली 1700 विद बैंक ऑफर। तो बाइंग लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहो तो बाई कर सकते हो। तो हियर इट इज गाइस, दिस इज द कीबोर्ड। ये रहा गाइस, प्रोटोनिक्स हाइड्रा इसका ब्रांड है, और इसके अंदर तीनों कीज आपको मिल जाता है। रेड, ब्लू एंड ब्लैक वाला स्विच का ऑप्शन भी है। तो मैंने रेड वाला लिया है जो एक जिक्सियन की के साथ आता है। तो ये रहा उसके बॉक्स, आप देख पा रहे हो, प्रोटोनिक्स हाइड्रा, और इसमें आपको RGB सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो ये चीज़ मैं आप लोग आज दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द एम क्लिक। तो गाइस, आप लोग देख ही पा रहे हो, मेरे सामने है हाइड्रा ट्रेन जो प्रोटोनिक्स ब्रांड का है, और ये एक मैकेनिकल वायरलेस RGB बैकलाइट कीबोर्ड है। इसमें आप देख पा रहे हो ब्लू, रेड एंड ब्लैक। तो ये वाला जो है वो रेड जिक्सियन की के साथ आता है, और इधर में आप देख पा रहे हो रेड लिखा हुआ है, रेडिएंट गेमिंग एक्सपीरियंस। और इधर में हम लोग करें तो देखिए ये मैक के साथ कनेक्ट हो सकता है, PC के साथ भी कनेक्ट हो सकता है। तो चलिए, ये मेरे पास आज ही जस्ट आया हुआ है। इसका पैकेजिंग बहुत ही सिंपल है, कोई स्टिकर वगैरह कुछ नहीं है, इस तरह की कोई टेप वगैरह लगा नहीं है। तो आई रियली डोंट नो ये कैसा है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। और ये मेरे को पड़ा गाइस ओनली 1700 रुपये। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं बॉक्स से। तो बहुत ही सिंपल अनबॉक्सिंग है, डाला हुआ है। और इसका फास्ट इम्प्रेशन का जो वेट है बहुत हेवी वेट है गाइस। इसको साइड में रखते हैं और देख लेते इसमें क्या मिलता है। इसमें देखिए कुछ पेपर्स वगैरह मिल जाते हैं जो हाइड्रा वायरलेस गेमिंग कीबोर्ड का है। इसमें थोड़ा बहुत कुछ गाइडेंस है, आप चाहो तो पढ़ो या तो साइड में रखो। और ये रहा गाइस प्रोटोनिक्स फाइनल स्टैम्प डेट। इधर में रजिस्टर कर सकते हो इसको, ऐसे प्रोसेस है। ये हेल्प सेंटर है, नंबर है, इसको भी साइड हम लोग साइड में रखते हैं। और मिलता है गाइस इसके साथ एक टाइप A टू टाइप C केबल, जो इसको आप डायरेक्टली यूज़ भी कर सकते हो और चाहो तो आप वायरलेस यूज़ कर सकते हो। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। तो हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं, एक चद्दर में मोड़ा हुआ। तो ये रहा गाइस कीबोर्ड, इसको हम लोग साइड कर देते हैं। तो एज यू कैन सी ये बहुत ही खूबसूरत दिखने को है, बहुत छोटा सा है, अब देख पा रहे हो बस, बहुत छोटा सा है और इतना सा बस है। वेट की अगर बात करें तो अच्छा खासा वेट है इसका। और इधर में देखिए आप प्रोटोनिक्स का ब्रांडिंग किया हुआ है, और की वगैरह इसका जो लिखा हुआ है वो बहुत ही PVC की है, तो अच्छा खासा है। पीछे की तरफ बात करें तो इसमें आपको एक USB डंगल भी मिल जाता है। तो ये रहा, ये एक 2.4 GHz का USB डंगल है, इसको आप इधर में चिपका भी सकते हो। और ये मैग्नेटिक है, इसे देखो, दिस इज़ द गुड थिंग्स, ये मैग्नेटिक है। तो ऐसे करके आप छोड़ोगे तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जा रहा है। और ये इसका पावर बटन है। तो चलिए पावर ऑन करके देख लेते हैं। तो ये रेडी गाइस, ये देखो बहुत बेहतरीन लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। एंड इसका जो की क्वालिटी है वो भी मस्त है। और इसमें एरो बटन इधर में आपको मिल जाता है, अप एरो, डाउन एरो, राइट एरो, लेफ्ट एरो। और इसमें सब 1 2 3, इसमें आप 3-4 डिवाइस के साथ, 4 डिवाइस 5 डिवाइस के साथ आप आराम से कनेक्ट कर सकते हो। और इसमें एक देखिए टाइप C का पोर्ट मिल जाता है, जो इस टाइप C के अंदर आप डायरेक्टली कंप्यूटर के साथ यूज़ भी कर सकते हो, या तो आप इसको चार्जिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो। की बहुत क्वालिटी बहुत अच्छा। और इधर में देखिए इंक्लाइन करने का कोई ऑप्शन नहीं है, जो डिफ़ॉल्ट फाइल फॉर्मेट है ऐसा फॉर्मेट है, ऐसे यूज़ करना पड़ेगा। इसमें अलग से कुछ इंक्लाइन डिक्लाइन करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपको ऐसे बस रखना है।
तो क्वालिटी बहुत ही मस्त है गाइस, बहुत अच्छा लग रहा है इसका क्वालिटी। और ये रहा वायरलेस बटन, वायरलेस 1, वायरलेस 2, वायरलेस 3 इसको कनेक्ट करने के लिए। और इसका अगर साउंड की बात करें तो हियर इट इज़ द साउंड। थोड़ा बहुत वॉवल कर रहा है बट ठीक है। इसका साउंड की अगर बात करें तो देखिए, तो साउंड बहुत बढ़िया है। और लाइटिंग की RGB आप देख पा रहे हो, ऑसम। एक फोटोन्स की ब्रांडिंग और एक ट्रू RGB वाला फील दे रहा है। और ये लाइट्स ऑफ ऑन कर रहा है, ये देखो, इसी द गुड फीलिंग्स। तो वैसे इसको PC के साथ कनेक्ट करना भी बहुत ही सिंपल है। तो बस आप लोगों को ये जो है, जो की है, मतलब USB डोंगल, इसको बस निकाल लेना है। इसको मैं कर देता हूँ टेढ़ा। आपको बस कोई भी USB पोर्ट में लगा देना है, जैसे ये मेरा है तो मैं इसमें लगा देता हूँ इसको। तो ये लग गया, ये ऑन है अभी, आप देख पा रहे हो। एंड गाइस, इस कीबोर्ड में आपको डेडिकेटेड की इंडिकेशन भी मिलता है। लाइक आप कैप्स लॉक ऑन करोगे या शिफ्ट ऑन करोगे या विंडोज जो की है वो ऑन करोगे तो वो LED की तरह चलता रहेगा। और इसमें और एक सबसे बढ़िया फीचर्स जो मुझे लगा, इसमें कलर इंडिकेशन। अभी अगर कीबोर्ड में बैटरी लो हो गया तो आप देख पा रहे हो स्पेस बटन में जो रेड कलर का लाइट LED है वो जलता रहेगा, तो आपको इंडिकेशन मिलता रहेगा कि इसमें बैटरी कितना % है, लो हो चुका है कि नहीं। तो ये चीज़ मेरे को बहुत ही बढ़िया लगा। और जब भी आप इसको चार्ज में डालोगे तो ये ब्लू कलर का लाइट जलने लगेगा सेम स्पेस बार में। तो ये इंडिकेशन मेरे को सच में इट्स रियली अमेजिंग लगा। इसमें कोई LED नहीं है कि आपको इंडिकेट करे, लेकिन इसमें जो स्पेस बटन है, जो कीबोर्ड का स्पेस बटन है, उसी में इंडिकेशन मिलता रहेगा। लाइक चार्जिंग कम है कि नहीं, उसमें आपको इंडिकेटर मिलता रहेगा। तो ये चीज़ बहुत ही सुपर एंड ऑसम फीचर्स है गाइस। तो ओके टेकीस, वीडियो को ख़त्म करते इधर ही एंड कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से, अगर मेरी ऑनेस्ट ओपिनियन मानोगे, क्योंकि ये कोई बायस्ड प्रोडक्ट नहीं है या कोई पेड रिव्यू नहीं है, मैंने खुद अपने पैसे से ख़रीदा है, तो मेरे ओपिनियन में ये बेस्ट कीबोर्ड है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। ये अराउंड 2000 या 1800 या 2500 तक अराउंड ऑफर में रहता है, तो आपके हिसाब से आप बाई कर लो। लेकिन इस प्राइस 2000 के अंदर भी अगर ये कीबोर्ड मिलता है तो बहुत बढ़िया कीबोर्ड है, क्योंकि इसके अंदर वायरलेस है, RGB है
और सबसे बढ़िया ये बहुत छोटा कीबोर्ड है एंड मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है। तो आप लोग चाहो तो बाई कर सकते हो। इसकी अगर कॉन्स की बात करूँ तो खास मुझे कॉन्स लगा नहीं कुछ, क्योंकि इसमें डेडिकेटेड एरो की वगैरह भी मिल जाता है। अगर कॉन्स की मैं बात करूँ तो मेरे को ये लगा कि सॉफ्टवेयर सपोर्ट होता और पार्क की RGB रहता तो अच्छा होता। इसमें हॉट स्वैपेबल कीज नहीं मिलते, तो इसको आप डायरेक्टली की वगैरह चेंज नहीं कर पाओगे, बट कैप्स वगैरह आपकी कैप्स जो होता है वो आप चेंज कर सकते हो। एंड आप लोगों का कुछ फीडबैक वगैरह है तो प्लीज़ शेयर करना, एंड अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना गाइस।